वालेकुम सलाम। बुखार क्या? खंगु चलो जोर से। भाई जोर से खंगु। अरे खंगु। अरे ये कंप्यूटर जी बुधा ने बुखार चेक कर। हां चेक कर। हां नाम है नालो मजनू। इनन में केड़ो कर डॉक्टर साहब? यो अरे एक साल बड़ा 5 साल थिया थी कंप्यूटर तो कहीं ना खबर यार मुके याद कोने। चलो बात खोल बाबा। बात में जो यार बात में जो चलो सही है बात में जो चबाड़े क्या किया? हां चबानी रे चबानी वजन डॉक्टर साहब चबाण जो बात में विधि चेक करण जो ओ हां सच्ची यार चेक करने जो तेरा मरी को तेरा हमारा कंप्यूटर ओ चक्कर आनी से ना बस जल्दी से आरे कदी घणो बुखार ये 800 मिलीग्राम अरे यार इन 800 मिलीग्राम नहीं दवा हां इन में टेम्परेचर बुधावा टेम्परेचर है इनमें आए 420 बुखार सोचे सोबा बुखार हुंदो तू कंप्यूटर नहीं है छाई ज्यादा थी वियो न यार छा करियो इनमें ज्यादा थियो खैरा मसलो ना यो करे वठना नहीं दवाई दी से न लिखे दे इने के माल वाली सोई वठिया लगे वाली हां वो ने गरंदा नहीं हां आई कंध में आना से नक में केड़ी जगह पे आना के कंध जले पके हणिया तो अच्छा सही है लिखी दे बस हणिया चा जल्दी इनमें लगाया सही है बेचारो मरी नींदो 420 बुखार आ जो कुत्ते यार बिस्किट जो ताकतदार हुआ ना हां वो ने के दिए मिटे तो खरा आई देखो गने के ड्रिप लगानी है जी ये जो को ओ नो ये तो जो खराब हुआ अच्छा ने के को ये कर रहे हैं जो उठा जो खीर प्यारिस हां ठीक है जो वाला तो कहने की दे इन हमरा के जो अस्पताल जना मोकलियो हां यो ते इलाज करियो से न पहले हां अच्छा सही है इमर तो पानी आती है जेकी असा दे कोने निकला है ना वो आने के वजह से को लगा गदे यार ना अरे यार तो तू वो सही ही तो करे गदा नहीं छाई को तो कहां जो तो बात में वेजी चबाड़ सवे चक गदा वर गया है इते तू गलती तो नहीं यार ना थी दो यार सोई गदा वाली ना जाओ पानी दे बेटा आओ बाबा अच्छा अरे वो ठीक है तो करे होती हल्ला वो देखो गदा लेटाई जाने उते लेटाई हां ओके अरे गने ना यार ये केड़ो दा इलाज करो यार तो गलती करो चक में तो उन्हें जे करे आने गदा वारो हां तो खणिया तो बीच में बदमूस बड़ी थोड़ी देर में गदा अची वेंदो रसो हां रसो केड़ो बदू जी बदू नहीं हो रही जो कोने ने पो बदना अच्छा मुके गदे ना समझो जा नंबर सही तरह सुमेरा सही तरह हेठ रख कंधर हेठ रख तो सुई भरे है ना हां सुई भरे स्टंग मत कर यार कंधर में मत कर हां मतलब यार सुई यार ये लगा ये दा करियो गले करियो का छागर करियो यार मां गले थोड़ी इंसान है यार तुम हरकत करियो गदा नहीं यार वो सुई लगाए उसमें चलो पीछे नहीं पोवानी चल बेच ना तो यार डॉक्टरी कोने जो फीस ते देणो पवंदो पुट फीस देणो पवंदो न टंग मु मथे करायो इते तकलीफ तो जो असा है गदा न हिंगू खाता कई वंदी हो छाए गदे केर थियो तू ताई तू असा जो इने के भी चक वेंदो आ बाबा ता कयो हो न ले देखो गदा हिंगू कर बाबू ना जो चक तो वेंदो ने गलती है नहीं पोटर ओ चक लगी